हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ दीपश्री देवांगन। मैं आपके लिए एक ख़ास रेसिपी लेकर आई हूँ जिसे आप इंस्टेंट रेमेडी भी कह सकते हैं, जिसे आपको सिर्फ 2 दिनों में ही खांसी जुकाम से छुटकारा मिल जाएगा। आइए देखते हैं इस रेमेडी को तैयार कैसे करते हैं। सबसे पहले 50 ग्राम काली मिर्च, 25 ग्राम सौंठ, 25 ग्राम पीपर और 2-3 दालचीनी। ये आपको किसी भी राशन दुकान में आसानी से मिल जाएगा। सौंठ, ये अदरक का सूखा हुआ पार्ट है। ये किसी भी राशन दुकान में मिल जाएगा आपको सौंठ। हम सबसे पहले एक कढ़ाई लेंगे जिसमें हम काली मिर्च को डाल देंगे, इसे हल्का गरम करेंगे। लगभग 1 मिनट तक इसे गरम करेंगे। फिर उसमें पीपर डाल देंगे। ये पीपर आपको राशन दुकान में आराम से मिल जाएगा। इसे पीपर या पीपल्ली बोलते हैं। तो ये पीपर बहुत फायदेमंद होता है सर्दी खांसी के लिए, सांस के रोग के लिए। किसी तरीके से अगर आपको भूख नहीं लगती है तो पीपर से आपको भूख लगना चालू हो जाएगा। इससे बहुत सारे फायदे हैं। अगर आपको गूगल में सर्च करेंगे तो आपको पीपर के बहुत सारे फायदे मिल जाएंगे। क्या क्या फायदे होते हैं उसके, वो आपको मिल जाएंगे। इसके बाद हम सौंठ डाल देंगे। ये भी आपको राशन दुकान में आसानी से मिल जाएगा। जो अदरक को सुखा देते हैं तो जो रहता है उसको क्या बोलते हैं, सौंठ बोलते हैं। ठीक है, ये चारों चीजों को अच्छे से भून लीजिए। लगभग 1.5-2 मिनट तक भून लीजिए। फिर उसके बाद गैस बंद कर दीजिए। गैस बंद करने के बाद जब ये सारी सामग्री ठंडी हो जाएगी तो आप पीस लीजिए। इसको महीन पीस लीजिए मिक्सी में। इसे पीसने के बाद ये पाउडर जैसा दिखेगा। मैं आपको दिखाती हूँ ये किस तरीके का दिखेगा। ये इस तरीके का दिखेगा। विथ हनी के साथ दीजिएगा। विदाउट हनी भी आप दे सकते हैं या फिर विथ हनी भी आप ले सकते हैं। ठीक है, लेकिन इसे खाली पेट लेना है, सुबह सुबह खाना है। और इसमें खाने के बाद आपको पानी नहीं पीना है। पानी आपको 1 घंटे बाद ही पीना है, वो भी ब्रेकफास्ट के बाद। हाँ फ्रेंड, मैंने आपको बताया कि 18 से ऊपर की आपकी उम्र है तो आप आधा चम्मच लीजिए विथ हनी और विदाउट हनी। हम इसे ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर आपकी उम्र 18 से कम की है तो आप इसे 1/4 चम्मच ले सकते हैं। और इसे खाने के बाद 1 घंटे बाद ही ब्रेकफास्ट लेना है और फिर पानी पीना है। पानी कितना भी प्यास लगे हमें नहीं पीना है, ये बात का ध्यान रखेंगे। अगर आपकी उम्र 18 से भी कम है तो 18 से कम है तो 1/4 चम्मच लेना, मैंने बता दिया। अगर आपका उम्र 1 से 5 साल का है तो आप इसे थोड़ा सा लीजिएगा, 3 चिमटी जैसा, उसमें मधुरस मिलाइएगा और बच्चों को चटा दीजिएगा। इससे उनको काफ़ी राहत होगा। और अगर छोटे बच्चे हैं तो उसे दिन में 3 बार 4 बार आप दे सकते हैं। लेकिन अगर आप बड़े हैं तो आप दिन में 2 बार लीजिए खाली पेट, जब आपका रहता है। जैसे सुबह हो गया, शाम के टाइम हो गया, आप 2 टाइम ले सकते हैं। अगर आपको बहुत ज़्यादा खांसी आ रही है तो, सांस लेने में प्रॉब्लम हो रही है, गले में दर्द है, तो आप इसे 2 समय ले सकते हैं। ये रेसिपी 100% असर करेगी। थोड़ा मेहनत लगता है बनाने के टाइम, लेकिन आप इसे 6 महीने तक स्टोर कर सकते हैं। अगर 6 महीने में अगर आपको लगता है कि ये खराब जैसे दिख रहा है या फिर असर नहीं कर रहा है तो आप इसे हल्का सा गर्म कर लीजिए। गर्म करने के बाद आप इसे यूज़ करिएगा। ये फिर वो ओरिजिनल इसका असर चालू कर देगा। ये रेमेडी करते मुझे लगभग 15 साल हो गए हैं। गले में खराश हो, कफ हो या तुरंत दर्द हो, तुरंत छूमंतर हो जाता है इस रेसिपी से।
ये मेरी बेटी को भी मैं कराती हूँ, वो छोटी है अभी, और घर के सभी मेंबर्स को मैं ये सलाह देती हूँ, ये रेमेडी देती हूँ, जिससे मुझे कभी भी डॉक्टर के पास नहीं जाना पड़ा और मेरी बेटी भी जल्दी ठीक हो जाती है बिना डॉक्टर के पास जाए। तो फ्रेंड, ये रेसिपी, ये रेमेडी बहुत ही कारगर है। इसमें जो कीपर है वो बहुत ही अच्छा इंग्रेडिएंट है। आप इसके बारे में गूगल में सर्च कर सकते हैं। बहुत सारी समस्याओं को वो सॉल्व करता है। बहुत सारी पेट की, शरीर की दर्द है, या फिर भूख नहीं लगता है, या फिर लेडीज लोग का जो प्रॉब्लम होता है वो सब भी इससे ठीक हो जाता है। तो ये आप लोग जरूर ट्राई करिएगा। अगर आपको ये मेरी रेसिपी पसंद आई होगी तो थैंक यू।